ऐसे निंदा करने वाला बहुत बढ़िया मित्र है, साधो निंदक मित्र हमारा। देखो, हमें भारी चोट पहुंचे, शरीर में पीड़ा महीनों सहनी पड़े, वो अच्छा कि एक आदमी निंदा करके वो सारे पाप नष्ट कर दे बिना भोगे। कितना बढ़िया वो आदमी है। जो हमारी निंदा करता है वो हमारे अशुभों को, प्रारब्ध को नष्ट करता है। अगर हम ये बात देखें तो हमें निंदक को प्रणाम करना चाहिए। पर महाराज जी, जैसे वो सामने आता ना तो वो बात, तो चूंकि आप समझ नहीं पा रहे हो, इसीलिए आपको दिमाग में बैठ गया कि हमारा निंदा करने वाला, हमको दुख देने वाला है, हमारा बुरा चाहने वाला है। और अगर ये उल्टी बात